एक सच सुनो, जिस चीज से तुम सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हो वो एक दिन तुमसे जुदा हो जाएगी। ये दुनिया परमानेंट नहीं है, ना लोग, ना रिश्ते, ना लम्हे। हम चीजों को मजबूती से पकड़ लेते हैं, लोगों को अपनी जिंदगी का मरकज बना लेते हैं। हम समझते हैं ये हमेशा हमारे साथ रहेंगे, लेकिन वक्त साबित करता है हर चीज टेम्पररी है। कभी कोई शख्स बदल जाता है, कभी हालात बदल जाते हैं, और कभी हम खुद बदल जाते हैं। फिर वही चीज जिसके बगैर जीना नामुमकिन लगता था, आहिस्ता आहिस्ता एक याद बन जाती है। ये सच तकलीफ देता है, लेकिन यही सच हमें सिखाता है कि अटैचमेंट कम रखो और ग्रैटिट्यूड ज्यादा। मोहब्बत करो, मगर याद रखो कि हर चीज अमानत है। लोग तुम्हारी जिंदगी में हमेशा के लिए नहीं आते, कुछ सिर्फ सबक बनकर आते हैं।